लोकविकासाच्या गोष्टी करतात मात्र गुजरातमध्ये जे हत्याकांड झालंय ते लोकांनी विसरलेलं नाही असं म्हणत केंद्रीय कृषी मंत्री शरद पवार यांनी नरेंद्र मोदी यांच्यावर निशाणा साधला ते मुंबईत यशवंतराव चव्हाण प्रतिष्ठानमध्ये बोलत होते अल्पसंख्याकांच्या प्रगती आणि हितासाठी हम और हमारी जिम्मेदारी हा कार्यक्रम आयोजित करण्यात आला होता यावेळेला शरद पवार यांनी मोदींना टार्गेट केलं काही दिवसांपूर्वीच नरेंद्र मोदी आणि शरद पवार यांच्या भेटीचं वृत्त होतं आणि त्यानंतर पवारांनी मोदींवर टीका केली पर मोदी जी सर नाव खेड़े से मतलब तैनिक टाले। आप इतामों से लहरा रही हैं। अच्छा है। आज हमारा इस फरोशी राष्ट्र का उपचार थी देश में जाकर जागरण जगह पर विकास की बात करते हैं। हम इस बारे में कुछ बोलना नहीं चाहते। पर हमारा कहना ये है, हमारा कहना ये है कि विकास से नहीं क्या, जलवायु ब वलपमेंट यानी समाज का सबसे बड़ा सबसे गरीब तक है उनके जीवन में बदलाव लाना उनके चेहरे में हंसी लाना और ये सब करना हो तो ये इस देश का हम भी कोई साथीदार है मालिक है इस तरह की भावना इनके मन में पैदा करना ये जिम्मेदारी है कोई तो इस पर कुछ लोगों का ध्यान दे किसी के नाम पर कभी किसी से करता नहीं हो पर आज देश में एक अलग माहौल तैयार करने के अवसर कुछ लोग काम में लगे हैं मीडिया पूरी इनके साथ है टेलीविजन लगाइए आप टेलीविजन में दिखाते हैं कि गुजरात में ये हो रहा है गुजरात में वो हो रहा है देश से रक्षा अच्छा, इसे हम बदलना चाहते हैं ठीक है जहां कुछ अच्छा हुआ तो इस बारे में हमारे दिन में कोई दुख की बात नहीं है हमने दूसरी भी बात कुछ देखी है वहां क्या हुआ था लोगों के आम कटल कैसे हुई इसका भी रक्षा देश के सामने है अब यह पुराने बातें हम याद नहीं करना चाहते और इस बारे में हम बोलना भी नहीं चाहते मगर कोई ऐसी बात कहने के लिए कोशिश करेगी पूरे देश की हुकूमत हमारे हाथ में ले लो दे, दे दो और वो देने के बाद समाज के कुछ लोगों के हितों की तो हम रक्षा नहीं करेंगे हम कहते हैं उसी तरह से उनको जागरूक पड़ेगा और ये शक्ति कोई करेंगे ये शक्ति हम बर्दाश्त नहीं करेंगे राजनीति में कोकणा मध्य पुनः एक विरुद्ध राणे अशा प्रकारचा संघर्ष सुरू होण्याची की चिंता कारण नितेश राणे यांच्या आवान